नमस्कार भाइयों। जीवन में कितना संघर्ष होता है ये आप लोग अच्छे से जानते होंगे, क्योंकि आप सभी के जीवन में कभी न कभी कोई न कोई कठिनाई तो ज़रूर आई होगी। अब यहाँ पर देखिए, पिताजी सुबह सोकर उठे हैं, लेकिन वहाँ उन्हें बर्तन धुलना पड़ रहा है। बर्तन धुलने के बाद में स्नान आदि करेंगे, उसके बाद पूजा करेंगे। पूजा करने के बाद खाना बनाएंगे और खाएंगे। उसके बाद भट्ठी पर बैठेंगे और कोयले से लोहे को गर्म करेंगे, जिसमें उन्हें गर्मी का सामना करना पड़ेगा। इनकी मासूम चेहरे को आप देख सकते हैं और इसके लिए आप लाइक कर सकते हैं। कमेंट में आप इनके लिए क्या कहना चाहेंगे ज़रूर बताइए। बेचारे बूढ़े पिताजी के दर्द को देखते हुए आप वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।